दोस्तों, गेट 2020 पोस्ट गेट काउंसलिंग में आपका वेलकम। आज हम बात करेंगे कि गेट एग्जाम के बाद हमारा एक्शन प्लान क्या होना चाहिए। रिजल्ट आने के बाद पहला सवाल माइंड में यही आता है कि व्हाट शुड बी माय नेक्स्ट प्लान आफ्टर द गेट एग्जाम। शुड आई चूज द पब्लिक सेक्टर, शुड आई ट्राई इन द IITs, NITs, एंड व्हाट विल बी द गुड कॉलेज एंड विच विल बी द गुड कोर्स फॉर मी। तो ये सारे माइंड में क्वेश्चंस आते हैं एंड वी विल ट्राई टू आंसर सो दैट यू कैन चूज योर अप्रोप्रिएट डेस्टिनेशन। मेरे साथ हैं मिस्टर DK अरोरा, पर्सनालिटी एक्सपर्ट, पब्लिक सेक्टर एक्सपर्ट, एंड मिस्टर विपुल फ्रॉम द KNIT सुल्तानपुर, एंड ही हैज़ डन हिज MTech फ्रॉम IIT रुड़की एंड ही इज सेलेक्टेड इन द UPPCL असिस्टेंट इंजीनियर एग्जाम। सो अरोरा जी, वुड यू स्टार्ट? यस। See, to begin with, we are going to be discussing about first the choice of institutes, the preference for the institutes. Then we will talk about the sequence in which we should be opting for the course. Point to be kept in mind is we should make a judicious choice between the institute and the course. Somewhere we have to take a call whether we are preferring the course or the institute. But then better opt for a better course and then look for the institute which you are looking for. Right. हम लोग ये देखते हैं कि most of the students get confused in choosing the college and the course. The reason is that sometimes course is important and sometimes college is important. And it all depends on your future aim. Some of you may be planning to prepare for the competitive exams like UPSC exam, and accordingly you will decide to take the admission, whether it would be IIT Delhi or the DTU. For some of you, you want to go in the corporate sector, so your destination should be such that you get good placement from the college. Some of you may have the interest in the academics and research, and you may be planning to pursue your career in the research, and you have the plan of the PhD. So the destination will be different. A same course, suppose you have the same score, and there are three candidates having the same score, and all these three may choose the different college and different course. So definitely there has to be a personal choice, which is important. Let us see ki what is the this year rank and the what are the marks of the toppers. So this year 2020 rank one, there are two electronics topper got the 82 marks in 2020. Last year electronics topper could score 89, and IN topper this year scored 82.33, and last year it was 83, almost same. When we see the cutoffs, this year 2020 cutoff is 28.8 in the electronics and communication, and last year it was 26.7. It simply shows that the cutoff has increased, maybe little bit paper was more scoring than the last year. In IN section, again the score has gone 34.6 is the cutoff as compared to 31.9 general cutoff. Branch wise and the cutoff you can see here, and category wise also you can see here. In electronics, near about 1 lakh students appeared in 2019, and in instrumentation around 10,000 student appeared. What after gate is the most sought question. सबसे ज़्यादा दिमाग में यही क्वेश्चन आता है कि अब क्या करें, गेट तो दे लिया, गेट का स्कोर आ गया, किसी का अच्छा स्कोर है, किसी का एवरेज है, किसी का क्वालिफाई नहीं हुआ। तो उन सभी के लिए हम बात करेंगे कि आपके गेट स्कोर के अकॉर्डिंग आपको किस कॉलेज में एडमिशन मिल सकता है। सो डेफिनेटली पीपल प्लान टू गो फॉर द पब्लिक सेक्टर्स, एंड दिस इज द चॉइस फॉर मेनी ऑफ द इंस्ट्रूमेंटेशन स्टूडेंट्स, दे प्रेफर द PSUs फर्स्ट। बट व्हेन आई टेक द केस ऑफ द इलेक्ट्रॉनिक्स, आई विल से देयर इज अ 50-50 काइंड ऑफ द माइंडसेट। सम गुड स्कोरर वांट टू गो फॉर द हायर स्टडीज एंड सम गुड स्कोरर चूज द PSUs, राइट। एंड व्हेन द सेकेंड ऑप्शन इज द रिसर्च, विच मे बी लाइक इन BARC एंड DRDO, दीज आर द गुड जॉब options for the electronics students. Higher studies by doing MTech, MS, or maybe dual degree program of MTech plus PhD from IITs, NITs, IISc and IIITs is again an option. Then pure research from the IITs and in terms of the MTech plus PhD dual degree course, that is again option available in different institutions. You may plan for moving abroad for the higher studies, doing a master's from the Singapore or from the Germany. You have the courses available in NUS and NTU. These both universities in Singapore offer the admissions through the gate score. हम इनके बारे में बात करेंगे डिटेल में कि इनके लिए क्या रिक्वायरमेंट है और कैसे एडमिशंस लिए जा सकते हैं। फिर नीटी मुंबई ऑफर्स वेरी गुड कोर्स
And on the basis of GATE score, you can choose the admission in the postgraduate diploma in industrial engineering and in PGDMM. तो इस यहाँ पर जाने के लिए क्या आपको करना होगा, कैसे अप्लाई करना है, ऑल दीज थिंग्स वी विल टॉक इन डिटेल. बिफोर वी बिगिन, अरोड़ा जी, क्या हम पहले फॉरेन इंस्टीट्यूशन के बारे में बात कर सकते हैं? बिल्कुल. यस. तो फॉरेन यूनिवर्सिटीज में अगर आपको अप्लाई करना है, जैसे NUS एंड NTU बोथ, तो एक तो गेट स्कोर हो गया, साथ में लेटर ऑफ रिकमेंडेशन फ्रॉम एंड अ वेरी स्ट्रांग एकेडमिक्स. Very, very strong academics is a prerequisite for getting admission in any of the foreign universities. Right. Letter of recommendation from your mentor, maybe, plus another important document that you are required to submit is the statement of purpose, SOP. SOP is very important. And in SOP, prefer not to highlight the, you know, the positive points about the institute, but try connecting your career profile, your career objective with the institute's offer for you. How does the institute, how does pursuing a PhD, how does pursuing a research program in one of these institutions helps you in achieving your career objective? That should be the focus of your SOP. We have seen the students who prefer abroad, they are mostly with the mindset of the research. Exactly. And the higher studies. Exactly. If you look for the job opportunities, then I think the IITs can offer you the better opportunities. Yes. The second thing is that Singapore universities are a little bit expensive. However, Germany universities offer the good scholarship, right? So that also you have to keep in consideration. And ultimate your aim, ultimately your aim matters a lot. Where you want to be after 5 years or after 7 years. If you wish to be a part of the industry, then I think the IITs can be a good destination and IITs can be a good destination. Now we will talk about the courses and we will also talk about the institution's rankings and then we will take a call. So when we talk about the ranking, so we can broadly divide in the four groups, but this division will depend upon various dynamic parameters. Overall placements kaise hain, academic infrastructure kaisa hai, track record kaisa hai, and then how old this college is, and also depending upon in recent past, in past few years, how the placements have happened. When we see at national and international level, what is the recognition? So combining all these parameters, then we can categorize. Kai baar na preference of institute is baat par bhi depend karta hai ki mujhe karna kya hai. Suppose there may be a candidate who is planning to appear in the civil services examination. और उसका एम है UPSC, सो देन ही मे प्रेफर एनी कॉलेज इन दिल्ली एंड एनी कॉलेज एनी प्लेस वेयर देयर कैन बी अ गाइडेंस अवेलेबल फॉर द प्रिपरेशन. सो दोज आर ऑल्सो सम पैरामीटर्स विच इन्फ्लुएंस वाइल चूजिंग द कॉलेज. यस, राइट. बट इन जनरल अगर हम प्लेसमेंट्स को ध्यान में रखें, अकेडमिक्स को ध्यान में रखें, देन IISc बैंगलोर कम्स आउट टू बी द बेस्ट कॉलेज फॉर द मास्टर्स कोर्सेज एंड फॉलोड बाय द सम ओल्ड IITs, राइट. इन द सेकेंड कैटेगरी वी कैन टेक द रिमेनिंग IITs एंड NITs, एंड IIITs are equally good, offering the good job placements. But when we talk about the core courses for the electronics, तो उस समय जरूर हमें लगता है कि IIIT courses are more oriented toward the computer science and IT. But yes, electronics वाले भी prefer करते हैं. IIIT में बहुत अच्छे. IIIT Allahabad has good options for placement, electronics courses, right. And also placements. Right. Fourth category में कुछ ऐसे reputed colleges हैं जो IIT NITs तो नहीं हैं, but they are definitely good colleges and you may take the admissions there also. तो हम इन सब के बारे में बात करेंगे. जैसे ग्रुप ए की बात करते हैं अगर, तो इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस, देन IIT मुंबई, दिल्ली, कानपुर, मद्रास, खड़गपुर, रुड़की, गुवाहाटी एंड वाराणसी, दीज आर दी कॉलेजेस. विपुल, यू वांटेड टू से समथिंग? सर, स्पेशली फॉर इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग, आई थिंक IISc बैंगलोर, IIT बॉम्बे एंड IIT मद्रास, दीज थ्री आर द बेस्ट कॉलेजेस वेर यू कैन परस्यू MTech और MS. एंड ऑल्सो सर, वन मोर थिंग, इन IIITs देर आर डिपार्टमेंट्स लाइक कंप्यूटर साइंस डिपार्टमेंट एंड IT डिपार्टमेंट. इन दो डिपार्टमेंट्स VLSI कोर्स इज रनिंग देयर, सो यू कैन टेक एडमिशन इन VLSI कोर्स दैट इज इंटरडिसिप्लिनरी फॉर इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियर्स, बट दैट प्लेसमेंट वाइज दैट इज वेरी गुड, राइट. So this is the first category. Then second category we see the remaining IITs like Hyderabad, Bhubaneswar, Gandhinagar, Jodhpur, then Dhanbad, Indore, Patna, Roper and Mandi. These are good colleges, but some of them, जैसे आप इंदौर की बात करो, IIT पटना की बात करो, रोपर की बात करो, तो हो सकता है कि जो NITs के जो पुराने अच्छे colleges हैं, जैसे त्रिची, वारंगल, सूरतकल, वो इनसे बेटर ही हों इन टर्म्स ऑफ द प्लेसमेंट्स.
आईआईटी इंदौर, आईआईटी पटना, आईआईटी रोपर के प्लेसमेंट से हो सकता है एनआईटी त्रिची और एनआईटी वारंगल का प्लेसमेंट कहीं अच्छा हो, लेकिन आईआईटी का एक जो टैग है वो अपने आप में एक अलग इंपॉर्टेंस है। आईआईटी हैदराबाद, आईआईटी गांधीनगर, ये दोनों कॉलेजेस को हम ग्रुप ए में भी रख सकते हैं और रिसर्च प्रोफाइल वाइज ये कॉलेजेस एक ग्रुप के बराबर ही हैं। एंड इवन आईआईटी धनबाद, आईआईटी धनबाद भी स्पेशली सर, आईआईटी हैदराबाद एंड आईआईटी गांधीनगर, यू विल गेट अ चांस टू वर्क विद द वन ऑफ द बेस्ट साइंटिस्ट ऑफ इंडिया। ऑल द प्रोफेसर्स देयर आर, दे आर न्यू एंड दे आर हैविंग डिग्रीज फ्रॉम टॉप 50 और टॉप 100 यूनिवर्सिटीज एंड दे आर न्यू एंड डायनेमिक एंड दे वॉन्ट टू, आई मीन दे आर वर्किंग वेरी वेल इन रिसर्च एरिया। राइट, सो ओल्ड IITs, then IIT हैदराबाद, IIT गांधीनगर एंड IIT धनबाद आर इक्वली गुड इन, यू कैन प्लेस इन द ग्रुप ए ऑल्सो। देर इज नथिंग लाइक ग्रुप ए एंड ग्रुप बी, इट इज जस्ट ए फिक्टिशियस डिवीजन, यू इट इज जस्ट इफ टू कैटेगराइज देम इन वन कैटेगरी एंड द सेकेंड कैटेगरी इन द सेम विच आई एम टॉकिंग हियर। NIT वारंगल, त्रिची, सूरतकल, कालीकट, इलाहाबाद एंड राउरकेला आर इक्वली गुड एंड इन फैक्ट फ्रॉम IIT, अगर आप पीछे जाके देखें, अगर IIT मांडी, IIT रोबर, पटना या IIT गोवा से, हो सकता है त्रिची वारंगल के प्लेसमेंट्स ज़्यादा अच्छे हैं। तो एक माइंडसेट आपको अपना डेवलप करना होता है कि मुझे IIT में जाना है या NIT में जाना है। कॉलेज इज वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि अल्टीमेटली जो कंपनी आती है वो कॉलेज को चूज करके आती है, राइट, दैट इज इंपॉर्टेंट। फिर रिमेनिंग NITs वी कैन टेक इन द सेम कैटेगरी, NIT भोपाल है या DTU इज इक्वली पैरेलल, हालांकि DTU का एक एक्स्ट्रा एडवांटेज ये है कि दोज हु आर प्लानिंग फॉर सिविल सर्विसेज काइंड ऑफ थिंग्स, सो दिल्ली बिकम्स अ प्रेफर्ड डेस्टिनेशन, राइट। सो दीज कुरुक्षेत्र, जालंधर, जयपुर, सूरत, अगरतला, ऑल दीज आर दी पैरेलल। अब इसमें आपको अगर जहां कोर्स अच्छा मिल जाए, लेट अस से NIT कुरुक्षेत्र है या फिर NIT जालंधर, अगर आपको कोर्स इनमें से जहां अच्छा मिल जाए आप उस कॉलेज में जा सकते हैं। दे डू नॉट हैव मच डिफरेंस, दे आर ऑलमोस्ट पैरेलल, राइट दैट। देन IIIT की जो हम बात कर रहे थे कि IIIT आर इक्वली गुड, आप ये देखो कि IIIT के जो प्लेसमेंट्स हैं, स्पेशली जो हैदराबाद है और इलाहाबाद है, इनके दोनों के जो प्लेसमेंट्स हैं दे आर एक्सीलेंट प्लेसमेंट्स IIIT के। तो इफ यू हैव माइंड सेट टू कैच एरिया विच इज समवेयर इन द लाइन ऑफ द IT और कंप्यूटर साइंस, तो इनमें आप प्रेफर करिए, राइट। तो IIITs आर इक्वली गुड एंड देन वी कैन टॉक अबाउट दी अदर कॉलेजेस विच आर नॉट IIT एंड IIT बट आर गुड। अब इनको हम ले सकते हैं फोर्थ कैटेगरी में, NSIT दिल्ली हो गया, धीरूभाई अंबानी इंस्टीट्यूट हो गया, पंजाब इंजीनियरिंग कॉलेज है, कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग पुणे है, यूनिवर्सिटी ऑफ हैदराबाद एंड जादवपुर यूनिवर्सिटी, देन VIT वेल्लोर, तेजपुर यूनिवर्सिटी आसाम, JNTU हैदराबाद, उस्मानिया यूनिवर्सिटी एंड दिल्ली में अगर रहना है कि चलो ठीक है दिल्ली में ही चाहिए किसी न किसी इंस्टीट्यूट में हो जाए तो जामिया है, थापर यूनिवर्सिटी हो गया थापर में एंड पंजाब दैट इज AMU अलीगढ़ हया। सो ऑल दीज आर दी ऑप्शंस अवेलेबल एंड देन डेफिनेटली यू कैन गो। कुछ स्टूडेंट्स ऐसे भी होंगे जिनका, अरोड़ा जी, हो सकता है गेट क्लियर ही ना हुआ हो। फॉर देम वी हैव द ऑप्शन ऑफ गोइंग टू इंस्टीट्यूट्स लाइक बिट्स पिलानी हु कंडक्ट देयर ओन एग्जाम, राइट। सो दैट्स अ गुड अपॉर्चुनिटी फॉर द स्टूडेंट्स हु वांट टू डू एमटेक बट फ्रॉम अ गुड इंस्टीट्यूट, पिच फॉर बिट्स पिलानी, पिच फॉर IIIT हैदराबाद, दे कंडक्ट देयर ओन सेपरेट एग्जाम। निर्मा इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी गुजरात इज देयर, दैट्स इन नियर अहमदाबाद, दे आर कंडक्टिंग देयर ओन एग्जाम फॉर एडमिशंस। देन वी हैव शारदा यूनिवर्सिटी, then Banasthali and Modi Institute, which are exclusively for girls, both are in Rajasthan. These institutes, they conduct their own exam for giving admission to aspirants, right, for postgraduate courses. And BITS mein jaise char campus hai, usme se BITS Mysra to separate ho gaya, but DIT Mysra is a separate entity, so separate. And Pilani and Goa and BITS Pilani, BITS Hyderabad, BITS Goa, they have the common entrance exam and they are equally good, competent in terms of their infrastructure, in terms of facilities, in terms of faculty and placement opportunities. So right, so even if your GATE is not qualified or your GATE score is very less, don't worry, you have still a chance to write the separate written test. Aur ye jo test hai mostly aptitude based test hote hain, kyunki zyada tar colleges mein interdisciplinary courses bhi hai and plus interview, of course, right, interview to hai. Then kuch colleges ISI Kolkata aur JNU
ये कंप्यूटर साइंस के लिए, लेकिन दिल्ली यूनिवर्सिटी डीयू साउथ कैंपस, यस, जेके कॉलेज, यस, दिस इज स्पेसिफिक फॉर द इलेक्ट्रॉनिक्स और खासकर की माइक्रोवेव इंजीनियरिंग की मैंने देखा है, दे आर ऑफरिंग पोस्ट ग्रेजुएट, दे हैव वेरी गुड कोर्स एंड देयर आर गुड कैंपस प्लेसमेंट फ्रॉम हियर आल्सो, राइट. And then we can talk about the course specialization. Vipul, normally electronics is a branch which is needed in the industry, and especially in the research areas. And electronics has a lot of the application part. Yes, sir. Right. Most of the companies are looking for the computer science and electronics engineers, yes, in a specialization field. Right. तो गवर्नमेंट जॉब में भले ही थोड़ा एप्लीकेशन या फिर वैकेंसीज कम आ रही हों, लेकिन जो हम प्राइवेट इंडस्ट्री में देखते हैं, देन इलेक्ट्रॉनिक्स हैज गुड एप्लीकेशन, स्पेशली इन वीएलएसआई डिजाइन एंड टेक्नोलॉजी, देयर आर लॉट मेनी जॉब्स, देयर इज स्कॉर्सिटी ऑफ द मैन पावर. सो इफ यू आर डूइंग एमटेक इन वीएलएसआई डिजाइन, इवन फ्रॉम द ग्रुप बी और ग्रुप सी इंस्टीट्यूट, यू विल इजीली गेट अ प्लेसमेंट एंड एट अ पैकेज ऑफ, आई मीन, बेटर देन इन द गवर्नमेंट जॉब्स. सो आई थिंक दैट डूइंग MTech in VLSI design, then integrated electronics and electronic systems, and also in communication engineering is very beneficial. And first three, if you see microelectronics, IEC and VLSI are almost parallel. Almost parallel. हो सकता है कि एक कॉलेज में तीनों मिले भी ना. You may have only one of the three. Because these are similar. College, what branch they are offering. Right. So and communication system is also equally good. Right. Then you can go for the, just IIT Delhi mein TTM has good placements. TTM is an interdisciplinary and has good placements. Right. Yes. Achha, isme electronics mein interdisciplinary courses bahut zyada hai. Yes, sir. सर बहुत सारे कॉलेजेस ऐसे हैं जो फिजिक्स डिपार्टमेंट में या फिर मैनेजमेंट में या कंप्यूटर साइंस डिपार्टमेंट में या फिर नैनो टेक्नोलॉजी, इन सब में जो इंटरडिसिप्लिनरी कोर्सेज हैं, हो सकता है यहाँ प्लेसमेंट उतना अच्छा ना हो, लेकिन रिसर्च वाइज बहुत अच्छे हैं सर ये कॉलेजेस, और यहाँ पे आपको बहुत अच्छी फैसिलिटीज मिलेंगी, लैब्स मिलेंगी, और आप परस्यू कर सकते हैं करियर, और वो करियर आप इंडिया में भी कर सकते हैं एकेडमिक वाइज टीचिंग प्रोफाइल में, या फिर आप रिसर्च में जाके पीएचडी पोस्ट डॉक एंड अब्रॉड भी जा सकते हैं इससे सर. करेक्ट. और इंस्ट्रूमेंटेशन स्टूडेंट्स के लिए जैसे बायोटेक की अपॉर्चुनिटी है, राइट, एंड वी कैन जस्ट सी हियर आईआईटी दिल्ली इज आल्सो ऑफरिंग वन ऑफ दीज कोर्सेज व्हिच इज लाइक हाइब्रिड बिटवीन इंस्ट्रूमेंटेशन एंड एप्लीकेशंस इन बायोमेडिकल्स. व्हेन वी टॉक अबाउट द सिलेक्शन प्रोसीजर इन द आईआईटीज, तो फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू अप्लाई, सेकेंडली you will have the gate score weightage around 70 to 80%, 70 to 80%, and 20-25% with the weightage of the interview, but in some IITs there is direct admission based on the gate score. Yes, right. In fact, so, IISc also gives direct admission for, but only for top rankers. Right. So for IISc we will talk separately, for IITs we can talk separately. Yes. So in IITs, one is the BTech percentage, which is mandatory, 60% for the general and OBC and 55% for the SCST. But there are three colleges which wave off or relax in the percentage. Three exceptions. Yes. एक हो गया IIT कानपुर, दूसरा हो गया IIT मद्रास, और तीसरा IISc बेंगलोर. IISc बेंगलोर. तो यहाँ पर अगर BTech percentage 60 से कम है लेकिन GATE score अच्छा है, then still there is a chance you can get the admission. But remaining other IITs, they require 60% for the general and OBC. Similarly, in NIT also 60%. 60% is the barrier. Barrier. You have to cross that 60% वाला barrier. Right. तो 70 to 80% is the score for the gate, then criteria of this. Then MHRD scholarship को लेकर के कई बच्चों के mind में question हो सकता है, but I would like to ensure that कि scholarship is still available. जो बीच में बात हुई थी उस decision को government ने withdraw कर लिया था, and that was deferred in fact, and it was not implemented. So you should not worry. Same is the case with fee hike. Yes, there is no fee hike implemented, and the scholarship of 12,400 per month is still available. दूसरा क्या है कि मोस्ट ऑफ द एमटेक कोर्सेज आर डिवाइडेड इन टू कैटेगरीज, वन आर हाफ टाइम टीचिंग असिस्टेंटशिप एंड अदर आर हाफ टाइम रिसर्च असिस्टेंटशिप. एस टी टी ए कोर्सेज आर 4 semester कोर्सेज एंड दे आर कंप्लीटेड इन द 2 years, कंप्लीटेड विद इन द स्टिपुलेटेड, राइट, बट हाफ टाइम रिसर्च असिस्टेंटशिप कोर्सेज सम टाइम आर 2 years, सम टाइम 2.5 years, सम टाइम इन सम कॉलेजेस इन 3 years ऑल्सो. तो विपुल, आई वुड लाइक टू नो योर ओपिनियन, आपने तो एमटेक किया है, विच इज बेटर आउट ऑफ एचटीटीए और एचटीआरए? सर अगर आपका एम है कि आपको प्लेसमेंट लेना है तो टीए कोर्स बेटर है आपके लिए, क्योंकि 2 साल के टाइम में वो कंप्लीट हो जाएगा और आपको उसके बाद प्लेसमेंट अपॉर्चुनिटीज मिलेंगी. आरए कोर्स डिपेंड करता है कि आप किस मेंटर के अंडर में काम कर रहे हैं और वो आपका काम कितने पीरियड में खत्म हो रहा है, तो उसमें फिर आप रिसर्च अगर परस्यू करना चाहते हैं तो हो सकता है आपके लिए एक बार बेटर हो, क्योंकि उसमें आपको ज़्यादा टाइम और अपॉर्चुनिटी मिलेगी आपका रिसर्च पेपर्स या फिर कुछ आप अगर कोई स्पेशल वर्क कर रहे हैं तो उसे कंप्लीट करने के लिए. एग्जैक्टली व्हाट डज मींस
टीचिंग असिस्टेंटशिप सर, टीचिंग असिस्टेंटशिप एक पर वीक का होता है कि आपको एक वीक में इतने इतने आवर्स ऑफ टीचिंग, इतने अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज पढ़ाने पड़ेंगे। आवर्स ऑफ पढ़ाना भी नहीं सर, कई बार लैब्स में आपको जाके वहाँ पे गाइड करना है, कई बार आपको ट्यूट्स लेने हैं। इट्स अ पार्ट ऑफ दैट करिकुलम, जो अंडर ग्रेजुएट करिकुलम है। राइट, नाउ व्हेन वी टॉक अबाउट दी कट ऑफ्स, तो पहले हम आईएससी बैंगलोर को लेते हैं, एंड आईएससी इज नॉर्मली द फर्स्ट प्रेफरेंस फॉर द टॉप रैंकर्स, राइट, नॉर्मली। बट आईएससी की जो कोर्सेज हैं वो थोड़ा रिसर्च की yes. तरफ ज़्यादा ओरिएंटेड है, एंड देर आर थ्री डिफरेंट टाइप ऑफ कोर्सेज अवेलेबल एट आईएससी। वन इज दी एमटेक कोर्स, और इस एमटेक कोर्स में देर इज डायरेक्ट एडमिशन ऑन द बेसिस ऑफ गेट स्कोर कार्ड, देर इज नो इंटरव्यू। द सेकेंड कैटेगरी इज एमटेक रिसर्च, विच इज 2.5 to 3 years कोर्स। इन दिस कोर्स देयर विल बी शॉर्टलिस्टिंग ऑन द बेसिस ऑफ गेट स्कोर एंड फॉलोड बाय द इंटरव्यू, और टेक्निकल इंटरव्यू होता है और बड़ा इनडेप्थ इंटरव्यू होता yes. है। तो रिसर्च वाले कोर्स का थोड़ा कट ऑफ कम जाता है, और डायरेक्ट एमटेक जो गेट स्कोर पर उसका कट ऑफ ज़्यादा जाता है। प्लेसमेंट वाइज एमटेक कोर्स इज बेटर, एंड इफ यू हैव द फर्दर इंटरेस्ट इन द असिस्टेंटशिप और रिसर्च के लिए तो फिर रिसर्च ले सकते हैं। थर्ड कोर्स अवेलेबल इज ड्यूअल डिग्री प्रोग्राम, 5 years इंटीग्रेटेड मास्टर डिग्री ऑफ एमटेक प्लस पीएचडी, बट बीच में एमटेक को कंप्लीट करके एग्जिट का कोई यहाँ पर ऑप्शन नहीं होता, तो 5 years आपको कंप्लीट यहाँ पे करना पड़ेगा। तो दिस कोर्स इज ऑल्सो ऑन द बेसिस ऑफ गेट स्कोर प्लस इंटरव्यू, और बहुत इनडेप्थ इंटरव्यू होता है। डिग्री प्रोजेक्ट का काफ़ी डिस्कशन होता है, आपका एरिया ऑफ इंटरेस्ट डिस्कस होता है, एंड वंस दे रियलाइज कि यू रियली हैव द इंटरेस्ट इन दिस वर्क, देन दे टेक। राइट, वेन वी टॉक अबाउट दी कोर्सेज अवेलेबल इन आईएससी फॉर द इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन, तो एक तो मेजर कोर्स है माइक्रो इलेक्ट्रॉनिक्स, राइट। दिस माइक्रो इलेक्ट्रॉनिक्स इज ओपन फॉर ईसी स्टूडेंट्स एज वेल एज इट इज ओपन फॉर द आईएन स्टूडेंट्स। यहाँ पर जो आप कट ऑफ देख रहे हैं ना, मिनिमम एंड मैक्सिमम, सो 972 वॉज द मिनिमम कट ऑफ, एंड फॉर द ओबीसी कैटेगरी 918 इज द मिनिमम, 607 फ�र एससी। तो 972, यू कैन जस्ट सी देयर मे बी फ्यू कैंडिडेट्स हु विल बी गेटिंग दिस कोर्स। फॉर आईएन स्टूडेंट्स 887 ऑनवर्ड, सो दिस इज माइक्रो इलेक्ट्रॉनिक्स। द सेकेंड अवेलेबल कोर्सेज इन आईएससी आर इन द डिपार्टमेंट ऑफ इलेक्ट्रिकल, विच आर ओपन फॉर ईसी आईएन एंड ईसी ऑल्सो, एंड जिस सिस्टम साइंस एंड ऑटोमेशन इज ओपन फॉर ईसी एंड आईएन बोथ, एंड सिग्नल प्रोसेसिंग इज ओपन ओनली फॉर ईसी स्टूडेंट्स, राइट। सो ओपनिंग एंड क्लोजिंग, देर आर द एडमिशन ओपनिंग एंड एडमिशन क्लोजिंग, क्योंकि आईएससी में कोई इंटरव्यू नहीं होता एमटेक के लिए, देयरफॉर दिस इज ओपनिंग स्कोर 984 एंड क्लोजिंग स्कोर 914, दिस इज द केस, राइट। When we talk about the courses available on the and other departments of IISc like communication and network, artificial intelligence ki abhi hum baat kar rahe the, yes, this is the new course which has been introduced in the IISc. Ambuful, you wanted to say something? सर, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस नया कोर्स इंट्रोड्यूस हुआ है आईएससी बैंगलोर में। अगर किसी बच्चे का इंटरेस्ट है कंप्यूटर साइंस में और वो उसने गेट दिया है ईसी से और उसे लगता है कि मशीन लर्निंग आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में उसको जाना चाहिए, पाइथन और इन सारी लैंग्वेजेस पे उसकी थोड़ी कमांड है, तो इस कोर्स के लिए अप्लाई कर सकता है। वहाँ इंटरव्यू होगा इस कोर्स के लिए, और अगर इसमें मुझे लगता है कि आने वाले टाइम में प्लेसमेंट अपॉर्चुनिटीज बहुत ज़्यादा अच्छी होने वाली है, तो सर ये बहुत अच्छा कोर्स है, एज गुड एज VLSI। राइट, for the instrumentation students, product design and engineering is equally good, and the nanoscience is equally good. So there are the multiple courses available in ISC, and ISC mein in fact maine jo dekha hai sabse zyada courses electronics walon ke liye hi hai, yes sir, maximum number of courses. For the other branches courses are limited. This is an institute which favors the electronics students, right. Then instrumentation engineering is separate department in ISC, in which IIT students can also take admission and EC students can also take the admission. I mean gate paper IIT and EC is the gate paper. Gate paper EC. Right. See, wherever you see dash, what it means is that the candidate, there were no candidates who opted for this course from electronics. Yeah, may not be a seat on that. Yes. Right. Seat may be there, but they preferred not to go in for instrumentation. They preferred to go for EC or some other such specialization. Right. Now let us after the ISC come to the IIT Delhi. So IIT Delhi offers MTech, IIT Delhi offers the MS research, right. MDes is not through the gate, then PhD again a dual degree program. So teen courses yahan par bhi hain, MTech hai, MS hai, PhD hai. MTech aur MS mein phir yahin par wahi difference hai jo
एम टेक टी टी ए और एम टेक रिसर्च एसोसिएट्स में है. सो अगेन एम टेक इज एडवाइजेबल फॉर दोज हु आर लुकिंग फॉर द प्लेसमेंट्स एंड जॉब इन द इंडस्ट्री राइट. सो व्हेन वी टॉक अबाउट द क्राइटेरिया ऑफ द आई आई टी दिल्ली आई आई टीज में एक ना देर इज वन मोर क्राइटेरिया फॉर द आई आई टी एन. अगर आप बीटेक आईआईटी से हो यूनिफॉर्मली अगर आप बीटेक आईआईटी से हैं और अगर आपका सीजीपीए मोर देन 8.0 है देन गेट स्कोर कार्ड इज नॉट मैंडेटरी. आप विदाउट गेट स्कोर कार्ड भी एडमिशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं. पॉसिबली द एमएचआरडी स्कॉलरशिप मे नॉट बी अवेलेबल तो फिर वो रिक्वायर्ड है कि गेट क्वालिफाई चाहिए. सो यहाँ पर देर आर द कोर्सेज पार्ट टाइम एंड फुल टाइम इन आई आई टी दिल्ली. आई आई टी दिल्ली ऑफर्स द कोर्सेज फॉर दोज हु आर वर्किंग उनके लिए भी है बट विद 3 years work experience. Work experience and 3 year M.Tech course. And duration also. और campus placement में भी आप allowed नहीं होते हैं. Allowed नहीं. Part-time courses don't offer campus placements. अब यहाँ पर देखें हम IIT Delhi में कि क्या क्या courses available हैं electronics के लिए. तो एक तो VLSI tools and technology this is available for EC and IN. Optoelectronics and optical communication is open. Telecommunication technology and management TTM is very famous course in IIT Delhi. Instrumentation technology is open for both and this is open for IN and electrical. And energy studies is an interdisciplinary course again available for the stream. So, ye to interdisciplinary courses hain. Remember, interdisciplinary means these courses may be open for the other branches or as well. Jaise aap energy studies ki baat karenge to ye civil ke liye bhi open hai, mechanical ke liye bhi open hai, aur bhi kai branches ke liye open hai. देन वेन वी टॉक अबाउट दी इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट ये कोर डिपार्टमेंट हो गया. देखिए कुछ आई आई टीज में इलेक्ट्रॉनिक्स का डिपार्टमेंट इलेक्ट्रिकल के नाम से जाना जाता है या इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स कम्बाइंड है. अब हम इसी की बात करें जैसे आई ई सी कोर्स है इंटीग्रेटेड इलेक्ट्रॉनिक सर्किट. दिस इज द कोर इलेक्ट्रॉनिक्स कोर्स एंड इट इज अ डिपार्टमेंट ऑफ इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग. तो 775 कट ऑफ था लास्ट ईयर इंटरव्यू के लिए जनरल का. कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग है एंड कंप्यूटर टेक्नोलॉजी है एंड कंट्रोल एंड ऑटोमेशन. विपुल यू वांट टू शेयर समथिंग. यस सर, आई टी दिल्ली में ये कोर्सेज जो है इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट जो कि ईसी का ही डिपार्टमेंट है उसमें ऑफर किए जाते हैं ये कोर्स. इसके अलावा जो इंटरडिसिप्लिनरी के कोर्सेज थे वो भी इतने ही अच्छे हैं. स्पेशली आई थिंक VLSI का जो कोर्स है वो इवन बेटर देन ऑल दिस कोर्सेज है. और VLSI कोर्स जो आई टी दिल्ली में ऑफर किया जाता है वो फुली स्पॉन्सर्ड होता है. वो प्राइवेट फर्म जो होती हैं आपको स्पॉन्सर करेंगे और एमटेक करने के बाद प्लेसमेंट 100% जॉब गारंटी होता है. और ये सारे के सारे कोर्सेज इक्वली गुड हैं स्पेशली इंटीग्रेटेड इलेक्ट्रॉनिक्स VLSI एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग प्लेसमेंट वाइज. एंड ऑल्सो अगर आप इसके अलावा किसी और डिपार्टमेंट में कर भी रहे हो एमटेक तो भी आपको प्लेसमेंट अपॉर्चुनिटीज मिलेंगी स्पेशली इन सॉफ्टवेयर फर्म्स और कुछ जो VLSI की कंपनीज हैं कम्युनिकेशन के उनमें भी. IIT दिल्ली के 4 कोर्सेज इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए काफ़ी अच्छे हैं. 2 तो आप यहाँ देख रहे होंगे इंटीग्रेटेड इलेक्ट्रॉनिक सर्किट एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग और 2 आप इसमें देखिए VLSI डिजाइन एंड द TTM. ये 4 कोर्सेस IIT दिल्ली के काफी अच्छे हैं. प्रेफरेंस वाइज देखें तो एक तो VLSI हो गया इधर और इधर IEC हो गया. यस सर, राइट. फिर अगर हम कट ऑफ देखें इंटर डिसिप्लिनरी ब्रांचेज में जैसे VLSI का जो कट ऑफ है 790 था लास्ट ईयर फॉर ईसी वी आर टॉकिंग फॉर ईसी. फॉर इंस्ट्रूमेंटेशन 850 जनरल ओबीसी के लिए. देन इफ यू सी द डिपार्टमेंट ऑफ TTM नीचे देखिए जरा लास्ट वन तो वहाँ 700 इन्होंने कंबाइंड कट ऑफ कर दिया. अप्लाइड ऑप्टिक्स सॉलिड स्टेट मटेरियल्स एंड TTM के लिए इन्होंने एक बेंचमार्क कर दिया 700 कॉल कर लिया उसके बाद फिर इंटरव्यू कर दिया राइट. और इंस्ट्रूमेंटेशन टेक्नोलॉजी में भी इसी का कट ऑफ 675 था राइट. तो ये था कट ऑफ. नाउ मैं आपको सभी स्टूडेंट्स को यहाँ पर बताना चाहूँगा कि अगर आपको ये सारे कट ऑफ चाहिए एंड इफ़ यू वांट द कंप्लीट PDF फाइल then you are required to log on to the Medigy website. और वहाँ Medigy के website में आपको एक request form submit करना है जो कि gate का form है gate result का. और जब आप उसको submit करेंगे then we will mail you all the cutoffs and all the cutoffs of the NITs, IITs, ISC and PSUs and they will reach to your registered mail ID. तो आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है. then let us talk about the IIT Mumbai. तो IIT Bombay में क्या क्या courses offered हैं. एक तो M.Tech हो गया, दूसरा M.Tech प्लस PhD ड्यूअल डिग्री प्रोग्राम हो गया राइट. और यहाँ पर 2 तरह के इंटरडिसिप्लिनरी कोर्सेज हैं. एक तो हो गया सिस्टम एंड कंट्रोल इंजीनियरिंग और दूसरा इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग एंड ऑपरेशन रिसर्च जो सारी ब्रांचेस के लिए ओपन. एवरी ऑल द ब्रांचेस आर एलिजिबल फॉर बोथ दीज कोर्सेज इंक्लूडिंग INEC इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल एंड सो ऑन. देन व्हेन वी सी द प्योर इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट इन विच यू विल फाइंड द माइक्रो इलेक्ट्रॉनिक्स
एंड इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम्स, तो इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम का कट ऑफ है 810, कम्युनिकेशन सिग्नल प्रोसेसिंग 851, पावर इलेक्ट्रॉनिक्स एंड पावर सिस्टम 855, कंट्रोल एंड कंप्यूटिंग 914. तो कंट्रोल एंड कंप्यूटिंग का सिस्टम का काफी कट ऑफ, बिकॉज कंप्यूटिंग वर्ड इज इंक्लूडेड, दैट इज व्हाई द कट ऑफ हैज गॉन वेरी हाई इन दिस. हां, और इसमें भी आईईसी है, इंटीग्रेटेड इलेक्ट्रॉनिक सर्किट, नीचे देखोगे इंटीग्रेटेड सिस्टम के नाम से है, 872, राइट. एंड सॉलिड स्टेट डिवाइसेस आल्सो अवेलेबल. तो ये डिपार्टमेंट इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए कॉमन अवेलेबल है. देन इंटरडिसिप्लिनरी, अगर आईआईटी बॉम्बे में हम देखें, अभी हमने बात की थी कि ये चार कोर्सेज हैं, उनमें से इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग हो गया एक, तो ईसी के लिए है, बट ईसी स्टूडेंट्स डू नॉट प्रेफर, बहुत कम लोग प्रेफर करते हैं इंडस्ट्रियल एंड ऑपरेशंस रिसर्च. डायनेमिक्स इन कंट्रोल 700 कट ऑफ था. बायोमेडिकल इंजीनियरिंग, आईएन वाले कई बार जाते हैं, ईसी वाले तो ज्यादा स्टूडेंट्स नहीं प्रेफर करते. देन सिस्टम कंट्रोल इंजीनियरिंग इज अगेन 700 कट ऑफ. एंड जियो इन्फॉर्मेटिक्स अगेन इज लेस प्रेफरेंस बाय द इलेक्ट्रॉनिक्स स्टूडेंट्स, प्रेफर्ड बाय सिविल, लेस बाय इलेक्ट्रॉनिक्स, करेक्ट. देन लेट अस टॉक अबाउट द आईआईटी मद्रास. देखिए आईआईटी बॉम्बे, आईआईटी दिल्ली एंड देन वी कैन आईआईटी कानपुर एंड मद्रास आर ऑलमोस्ट पैरेलल इन टर्म्स ऑफ प्लेसमेंट. व्हाट पीपल, व्हाट डू यू से सर? प्लेसमेंट वाइज आईआईटी बॉम्बे, आईआईटी आईसी बेंगलोर, आईआईटी बॉम्बे, आईआईटी दिल्ली एंड आल्सो आईआईटी मद्रास वी कैन प्लेस पैरेलली, राइट. एंड देन आफ्टर आईआईटी कानपुर, आईआईटी खड़गपुर एंड आईआईटी रुड़की, राइट. सो आईआईटी मद्रास ऑफर्स एमटेक, एमएस एंड पीएचडी एंड देन यू हैव दी क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड विच इज यस आई टोल्ड यू अर्लियर ऑल्सो कि एक आईआईटी कानपुर है, एक आईआईटी मद्रास है और एक आईआईसी बेंगलोर. तो आईआईटी मद्रास डिग्री परसेंटेज 60 से कम भी होगा तो एडमिशन हो जाएगा 55 तक. तो इलेक्ट्रॉनिक्स के जो डिपार्टमेंट्स हैं यहाँ पर, एक तो VLSI हो गया, इलेक्ट्रॉनिक्स VLSI डिजाइन, 891 वाज द कट ऑफ. कंट्रोल एंड इंस्ट्रूमेंटेशन, नॉर्मली आईएन वाले का कट ऑफ 741 था एंड ईसी 855. इंटीग्रेटेड सर्किट्स 857 फॉर बोथ दी ब्रांचेस. पावर सिस्टम में नॉर्मली कम जाते हैं ईसी के बच्चे, बट जा सकते हैं, राइट. कम्युनिकेशन सिस्टम, कम्युनिकेशन एंड सिग्नल प्रोसेसिंग एंड देन माइक्रो इलेक्ट्रॉनिक्स एंड फोटोनिक्स. सो माइक्रो इलेक्ट्रॉनिक्स इज ऑल्सो गुड कोर्स, राइट. माइक्रो इलेक्ट्रॉनिक्स एंड फोटोनिक्स, माइक्रो इलेक्ट्रॉनिक्स एंड VLSI डिजाइन, VLSI डिजाइन इज अ मोर प्रेफर्ड वन एंड फोटोनिक्स वुड बी स्लाइटली लेस. मद्रास VLSI डिजाइन इज वेरी प्रेफर्ड बाय स्टूडेंट्स एंड आई थिंक इट इज अगर हम बात करें तो जो कोर्सेस हैं, जैसे एरोस्पेस इंजीनियरिंग है तो एरोस्पेस में भी ईसी एप्लीकेबल है. देन मैन्युफैक्चरिंग में भी ईसी वाले जा सकते हैं, आईएन वाले जा सकते हैं. कंप्यूटर इंजीनियरिंग में भी ईसी आईएन जा सकते हैं, बट ये इंटरडिसिप्लिनरी कोर्सेज हैं एंड लेस इलेक्ट्रॉनिक्स, मोर दी अदर ब्रांच. सर इसमें मैं एक चीज़ और ऐड करना चाहूँगा कि कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जिनका इसमें इंटरेस्ट होता है, तो अगर वो चाहें तो इस कॉलेज की वेबसाइट पे जाके इन कोर्सेज के बारे में अच्छे से पता करके और वहाँ पे फिर फैकल्टी प्रोफाइल देख के और बाकी फ्यूचर स्कोप देख के और जो वहाँ के मतलब एलुमनाइज है उनसे लिंक्डइन पे कॉन्टेक्ट करके ये पता कर सकते हैं ये कोर्सेज का फ्यूचर प्रोस्पेक्ट, और इनमें भी जा सकते हो बच्चे. ऐसा नहीं है कि कोर्सेज खराब है, बच्चों को लगता है कि इस ब्रांच में जाएंगे तो यहाँ पे कुछ स्कोप नहीं होगा, पर इन सबका रिसर्च स्कोप बहुत अच्छा होता है. सर आपने एक बहुत अच्छी बात कही कि इन केस यू हैव द स्पेशल इंटरेस्ट विच इज नॉट ए कॉमन लीग, तो आप क्या करिए, उस कॉलेज में जाइए, वहाँ के जो एलुमनाई की लिस्ट मिले उनका थोड़ा कॉन्टेक्ट निकालिए और उनसे 1-to-1 कॉन्टेक्ट करके थोड़ा जानने की कोशिश करिए कि व्हाट आर द फ्यूचर प्रोस्पेक्ट्स. और इंटरडिसिप्लिनरी कोर्सेज कैंपस प्लेसमेंट वाइज बहुत अच्छे नहीं होते, लेकिन रिसर्च पॉइंट ऑफ व्यू से अपॉर्चुनिटीज काफी अच्छी होती है, वेरी गुड अपॉर्चुनिटीज, राइट. नाउ लेट अस टॉक अबाउट द आईआईटी रुड़की. विपुल, आई विल सजेस्ट कि आप, क्योंकि बीटेक आपका एमटेक आईआईटी रुड़की से है, तो आप आईआईटी रुड़की का सारा कुछ मुझे बताएं कि इलेक्ट्रॉनिक्स में आईआईटी रुड़की में क्या क्या अपॉर्चुनिटीज हैं. सर इलेक्ट्रॉनिक्स में मेन जो इलेक्ट्रॉनिक डिपार्टमेंट में कोर्सेज हैं माइक्रो इलेक्ट्रॉनिक्स एंड VLSI एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग एंड RF एंड माइक्रोवेव, ये तीन कोर्सेज हैं जो कि आप ऑप्ट कर सकते हैं. और इसके अलावा इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट में भी इंस्ट्रूमेंटेशन एंड सिग्नल प्रोसेसिंग बहुत अच्छा कोर्स है, इसको आप इक्वली गुड एज कम्युनिकेशन एंड माइक्रोवेव रख सकते हैं. और इसके अलावा इलेक्ट्रिकल के दो जो पावर इलेक्ट्रॉनिक्स एंड सिस्टम एंड कंट्रोल है, इसमें प्रेफर नहीं करते बच्चे इतना, फिर इसमें भी हम मतलब एलिजिबल रहते हैं, एलिजिबल है, हम जा सकते हैं. और ये सारे कोर्सेज हैं प्लेसमेंट वाइज माइक्रो इलेक्ट्रॉनिक्स एंड VLSI और कम्युनिकेशन एंड RF, दीज थ्री आर वेरी गुड. इसमें आपको 100% प्लेसमेंट, मतलब अबाउट 100% प्लेसमेंट मिल जाता है. और सिस्टम एंड कंट्रोल एंड सिग्नल प्रोसेसिंग में भी प्लेसमेंट बहुत अच्छा है. ये सारे कोर्सेज प्लेसमेंट वाइज बहुत अच्छे हैं.
इसके अलावा इंटरडिसिप्लिनरी भी कुछ कोर्सेस हैं आईटी रुड़की में जो कि रन हो रहे हैं। ये आपको प्लेसमेंट वाइज प्लेसमेंट अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड कराते हैं, वो आप पे डिपेंड करता है कि आपने अगर अच्छे से एप्टीट्यूड डेवलप किया है उन कोर्सेज के लिए तो आपका प्लेसमेंट हो जाएगा, और अगर प्लेसमेंट नहीं भी हो रहा है तो आपको अच्छे प्रोफेसर्स के अंडर में वर्क करने का मौका मिलता है, अच्छी लैब्स में काम करने का मौका मिलता है, और आप रिसर्च में जा सकते हैं बहुत आराम से। बट ये प्लेसमेंट अपॉर्चुनिटीज सबके लिए होती हैं सर। और ये 2019 के जो कट ऑफ दिखा रखे हैं स्क्रीन पे आप देख रहे हैं, दीज आर दी कट ऑफ इन टर्म्स ऑफ मार्क्स। तो ये इलेक्ट्रॉनिक्स के लास्ट ईयर के कट ऑफ हैं एंड मे बी एक्सपेक्टेड इन द सिमिलर रेंज। सर रैंक वाइज आई थिंक 300 एंड 400 रैंक तक आपको माइक्रोवेव और आरएफ मिल जाता है, मिल जाता है, और 200 तक माइक्रोवेव एंड वीएलएसआई आराम से मिल जाता है आपको। राइट, तो वीएलएसआई एंड माइक्रोवेव इज द फर्स्ट प्रेफरेंस देन आरएफ। राइट, इंटरडिसिप्लिनरी कोर्सेज भी हैं रुड़की में। हाँ, नैनो टेक्नोलॉजी, फोटोनिक्स, सॉलिड स्टेट एंड इंफ्रास्ट्रक्चर सिस्टम्स, ये सारे इंटरडिसिप्लिनरी, जिसमें नैनो टेक्नोलॉजी, सॉलिड स्टेट एंड फोटोनिक्स, ये कोर्सेज बहुत अच्छे हैं रिसर्च प्रोफाइल वाइज। यस, रिसर्च में जा सकते हैं अच्छे कॉलेज में। देखिए, अगर आपका इंडस्ट्री में इंटरेस्ट है और जॉब चाहिए एमटेक के तुरंत बाद, तो फिर आपने कोर डिसिप्लिन को फोकस करिए। अगर आपका रिसर्च में इंटरेस्ट है तो रिसर्च में जा सकते हैं। और सर आईटी रुड़की में एक और आपको अच्छी चीज मिलती है कि वहाँ पे अगर आपको प्रिपरेशन करनी है तो बाकी आईटी से ज्यादा आपको वहाँ पे मिलेगा चांस। यूपीएससी एग्जाम्स के लिए थोड़ा सा रिलैक्स है, बहुत। राइट, तो आईआईटी कानपुर की अगर हम बात करें तो कानपुर में एमटेक है, एमडेस है और पीएचडी है। बेसिकली न्यूक्लियर इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी एक इंटरडिसिप्लिनरी ब्रांच है जो ईसीआईएन दोनों के लिए ओपन है। फोटोनिक साइंस एंड इंजीनियरिंग है, ये भी ओपन है। मटेरियल साइंस इज ऑल्सो ओपन फॉर ईसी एंड डिजाइन इज ओपन फॉर द ऑल इंजीनियरिंग डिसिप्लिन। बेसिकली ये कंप्यूटर डिजाइन की बात कर रहे हैं हम। जब यहाँ पर बात करते हैं कोर ब्रांच, क्योंकि आईआईटी कानपुर इज वन ऑफ द कॉलेजेस व्हिच इज नोन फॉर द इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट्स, और इलेक्ट्रिकल में जो इलेक्ट्रॉनिक्स के जो फील्ड्स हैं वो कम्युनिकेशन एंड सिग्नल प्रोसेसिंग है, कंट्रोल एंड ऑटोमेशन, रेडियो फ्रीक्वेंसी, वीएलएसआई, ये कुछ हैं। पावर इंजीनियरिंग इज अ पार्ट ऑफ द इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग एंड फोटोनिक्स इज ऑल्सो अवेलेबल हियर। तो आप देखेंगे आपको कट ऑफ से पता लग जाएगा कि वीएलएसआई इज हैविंग द कट ऑफ 883 एंड कंट्रोल एंड ऑटोमेशन हैज द कट ऑफ 880। इनके सबसे ज़्यादा कट ऑफ्स हैं क्योंकि ये इलेक्ट्रॉनिक्स के डिपार्टमेंट्स हैं। राइट, एंड देन खड़गपुर की बात करें, अच्छा आईआईटी कानपुर में इंटरव्यू होगा, इंटरव्यू होगा सर। इसमें दो कोर्स है सर, फोटोनिक्स का जो कोर्स है वो आपकी अगर 1000 रैंक या फिर 1200 रैंक भी है तो भी आप अप्लाई करें, और इंटरव्यू में जाने के बाद एक पहले आपका टेस्ट होगा, स्पेशली फोटोनिक्स का टेस्ट होगा। तो अगर आप वो प्रिपेयर करके जाते हैं तो हो सकता है अच्छी रैंक वाले बंदे का क्वालिफाई ना हो पाए और आपका क्वालिफाई हो जाए, तो आपको वहाँ पे एडमिशन मिल सकता है आफ्टर इंटरव्यू। राइट, तो फोटोनिक्स के लिए अलग से आपका टेस्ट होता है, तो आपको फोटोनिक्स पढ़ के जाना है। और जहाँ जहाँ भी आईआईटीज में जब इंटरव्यू होता है वहाँ इंटरव्यू के लिए आपको अपने बेसिक इंजीनियरिंग के सब्जेक्ट्स पढ़ के जाना है, डेफिनेशंस पढ़ के जानी है, डिग्री का प्रोजेक्ट तैयार करके जाना है, और आपका जो गैप है वो, और आप उस कोर्स को क्यों ज्वाइन करना चाहते हैं इसका एक एक्सप्लेनेशन आपके पास होना चाहिए। इंटरव्यू में आपको ये रियलाइज़ कराना है या ये फील कराना है पैनल को कि यू आर रियली इंटरेस्टेड इन डूइंग एमटेक। इट इज़ नॉट ए कोर्स विच यू वॉन्ट टू ज्वाइन जस्ट फॉर द पार्ट टाइम और टू पास द टाइम, और किसी भी तरीके से यूपीएससी जैसे एग्जाम्स की आप ना वहाँ पे चर्चा ना करें, एंड यू शुड नॉट शो द इंटरेस्ट इन द यूपीएससी एग्जाम्स एंड पब्लिक सेक्टर एग्जाम्स। मैथमेटिक्स इज अनदर एरिया वेयर यू मस्ट प्रिपेयर वेल, बिकॉज इंटरव्यू में आपसे क्वेश्चन करवा सकते हैं, सॉल्व करवा सकते हैं, डिफरेंशियल इक्वेशन, Fourier and Laplace transforms, these are the areas which they are very specifically focusing sir, on. Graphs are very important in IIT Bangalore and IIT Kanpur. So graphs and mathematics is important if you are going for the interview. Now IIT Kharagpur does not take any kind of the interview. They take the direct admission on the basis of the GATE scorecard. Right. IIT Kanpur or IIT Delhi or IIT Bombay, ye log to apna interview lete hain, but IIT Kharagpur takes the direct admission. So one is MTech and then you have the department of specialization, microelectronics, radio frequency and microwave engineering, telecommunication system engineering and visual informatics and the embedded system. तो यहाँ पर भी microelectronics VLSI के साथ में है, और जहाँ भी microelectronics VLSI के साथ में है वो कोर्स काफ़ी अच्छा हो जाता है, प्लेसमेंट्स go very, प्लेसमेंट्स बहुत अच्छे हो जाते हैं, और इंडस्ट्री की रिक्वायरमेंट बड़ी उसको फिट बैठती है। तो 818 was the cut off on the basis of the direct call, no interview, 749 for the OBC category and so on.
इलेक्ट्रिकल में जो और डिपार्टमेंट्स है जहाँ पर ईसी की स्टूडेंट्स अप्लाई कर सकते हैं, उसमें एक मशीन ड्राइव है, कंट्रोल सिस्टम है, पावर एंड एनर्जी सिस्टम है, इंस्ट्रूमेंटेशन एंड दी सिग्नल प्रोसेसिंग है, तो ये कोर्सेज भी अवेलेबल हैं इलेक्ट्रॉनिक्स वाले स्टूडेंट्स के लिए। देन वी विल टॉक अबाउट दी गुवाहाटी एमटेक इन दी गुवाहाटी, देन ट्रिपल ई डिपार्टमेंट VLSI यहाँ पर भी है। देखो VLSI और सिग्नल प्रोसेसिंग मशीन लर्निंग का एक साथ कट ऑफ था 787, फिर इंटरव्यू किया होगा इन्होंने और इंटरव्यू के बेसिस पे डिसाइड किया होगा। फिर कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग का 661, रेडियो फ्रीक्वेंसी एंड दी बोटोनिक्स का 542 कम है। पावर इंजीनियरिंग में भी फॉर दी इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट उसकी वजह से कट ऑफ ज़्यादा जा रहा है। सिस्टम कंट्रोल एंड ऑटोमेशन 749, ये भी इलेक्ट्रिकल का है। तो IIT गुवाहाटी, देन IIT BHU इज इक्वली गुड। IIT गुवाहाटी BHU आर पैरेलल एंड इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स में यहाँ पर हम देखते हैं तो देर आर सेवरल डिपार्टमेंट्स अवेलेबल इन IIT BHU। सो इंटरडिसिप्लिनरी भी है BHU में, जहाँ पर आप इलेक्ट्रॉनिक्स और इंस्ट्रूमेंटेशन वाले एडमिशन्स ले सकते हैं, खास करके बायोकेमिकल एंड बायोमेडिकल इंजीनियरिंग, देन मटेरियल साइंस एंड सिस्टम इंजीनियरिंग में भी ले सकते हैं। इलेक्ट्रॉनिक्स का कट ऑफ 714 था सभी कोर्सेज के लिए, ये कट ऑफ गया था, उसके बाद फिर इंटरव्यू किए इन्होंने। इलेक्ट्रिकल का कट ऑफ 743 था, राइट। देन IIT हैदराबाद, जैसे कि हम बात कर रहे थे अरोड़ा जी की, IIT हैदराबाद इज ऑलमोस्ट इक्वली गुड टू दी IIT रुड़की और IIT, क्योंकि प्लेसमेंट एब्सोल्युटली फॉर इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कंप्यूटर साइंस रिलेटेड कोर्सेज IIT हैदराबाद इज ऑलमोस्ट एट पार विद, मे बी एट टाइम्स इट गिव्स बेटर प्लेसमेंट्स देन इवन IIT रुड़की। VLSI is obviously one of the options here, and then there are communications related courses available in IIT Hyderabad. Right. So Hyderabad mein electronics and communication ke courses hain available, instrumentation ke liye bhi hain, and microelectronics, VLSI, machine learning, bahut sare courses available hain, and system and control is only for IN. Gandhinagar, IIT Gandhinagar, aap bata rahe the ki this is equally good course, right? VLSI yahan par bhi hai, communication engineering hai, to IIT गांधीनगर का जो कट ऑफ है कम्युनिकेशन सिस्टम का 542 पे इंटरव्यू कॉल आ गया। इंदौर कट ऑफ इज अराउंड 680 फॉर द जनरल कैटेगरी फॉर द कम्युनिकेशन एंड सिग्नल। VLSI का 746 था। VLSI वुड ऑलवेज गो स्लाइटली हायर व्हेन वी कंपेयर इट विद एनी अदर कोर्सेज इन कोर इलेक्ट्रॉनिक्स, राइट। विपुल, एनीथिंग यू वुड लाइक टू शेयर अबाउट द कोर्सेज ऑफ सेंसर एंड द इंटरनेट ऑन थिंग्स? ब्रांच को प्रेफरेंस देना चाहिए इन IITs, तो अगर आपको IIT रुड़की में VLSI नहीं मिल रहा है तो आप RF और कम्युनिकेशन जाने से अच्छा है कि IIT हैदराबाद या IIT गांधीनगर में VLSI ट्राई कर लो, तो वो भी सर एक अच्छा ऑप्शन होगा प्लेसमेंट वाइज। हाँ, अल्टीमेटली तो इंडस्ट्री में ब्रांच मैटर करती है, मतलब कॉलेज के साथ साथ ब्रांच भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। IIT भुवनेश्वर, वी हैव दी कट ऑफ ऑफ इन द रेंज ऑफ 600-625, राइट। इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन 625, पावर इलेक्ट्रॉनिक्स 625। देन IIT धनबाद का कट ऑफ भी लगभग 700 की रेंज में है, कम्युनिकेशन सिस्टम 641, रेडियो फ्रीक्वेंसी माइक्रोवेव इंजीनियरिंग 607 एंड VLSI अराउंड 650। सो दीज आर दी कट ऑफ्स इन दी डिफरेंट एरियाज। तो ये सिर्फ एक आइडिया के लिए है, एग्जैक्ट कट ऑफ की लिस्ट आप मंगा सकते हैं मेरी जी की वेबसाइट पे जाकर के, रिक्वेस्ट फॉर्म जमा कर दीजिए एंड वट एवर दी मेल ID यू विल सबमिट, वी विल मेल ऑल दी कट ऑफ्स, करेक्ट। देन IIT मांडी इज VLSI कॉल 400 में, तो लेकिन ये क्वालिफाइंग, ये जस्ट कॉल के लिए क्वालिफाइंग मार्क्स है, ये जस्ट कॉल के लिए है कि 400 से ऊपर वो कॉल करेंगे। इफ नंबर ऑफ एप्लीकेशंस रिसीव्ड आर मोर कट ऑफ विल बी हाई, इफ द नंबर ऑफ एप्लीकेशन रिसीव्ड आर लेस देन अप टू 400 दे मे कॉल, बिलो 400 दे विल नॉट कंसीडर, राइट। देन वी हैव द तिरुपति कट ऑफ, IIT तिरुपति 611 प्लस, राइट। जनरल कट ऑफ इज 611 प्लस। IIT गोवा कट ऑफ ऑफ द इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट 555 एंड जम्मू इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट अगेन वही सेम वेरी न्यू की बेंच मार्क 300 एंड NITI मुंबई। तो अरोड़ा जी प्लीज एक्सप्लेन। NITI इज एन इंस्टीट्यूट विच इज ऑफरिंग एडमिशन टू ग्रेजुएट्स इन एनी डिसिप्लिन फॉर देयर फ्लैगशिप प्रोग्राम विच इज पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा इन इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग। सभी ब्रांचेस के ग्रेजुएट्स इस पर्टिकुलर कोर्स के लिए एलिजिबल हैं। द सेकेंड कोर्स फॉर विच
In fact, all the three courses are open to electronics as well as instrumentation graduates. But in terms of preference, suggestion is that prefer industrial engineering as the top choice, followed by project management. And if very keen to pursue your post-graduation from NITI, then only settle for PGDMM. The best part about admissions in NITI is that the importance of GATE score and weightage of GATE score is relatively less. Here the weightage of GATE score is only 35%. Madhavendra Pandey is asking ki is there any separate cutoff for the EWS category. Madhavendra, main batana chahunga ki EWS cutoff will be certainly less kyunki hame jo RTI ki through answer mile hain, jo data mila hai cutoff ka, उसमें अलग से कट ऑफ नहीं दी है, बट आई एम श्योर दैट कि कट ऑफ ऑफ द ईडब्ल्यूएस विल बी लेस देन द जनरल एंड मे बी लिटिल मोर देन द ओबीसी. तो जनरल और ओबीसी के बीच में कहीं एक्सपेक्ट कर सकते हैं. दूसरा इन्होंने पूछा है क्या इज देयर एनी एज रिलैक्सेशन फॉर द ईडब्ल्यूएस कैटेगरी. एज रिलैक्सेशन नहीं है ईडब्ल्यूएस के लिए. देयर इज ओनली अ 10% कोटा, बट देयर इज नो एज रिलैक्सेशन. राइट, सो दिस इज व्हाट इज नेक्स्ट. Okay, coming back to NITI, the selection criteria is there is 20% weightage on your academics, 5% of 10th class, 5% of 12th class score, and then 10% weightage for your graduation score. GATE score has a weightage of only 35%. 45% weightage is given to your performance in group discussions and interview, 15% for the GD and 30% for the interview. Now, for doing well in GD, it is very important that you practice speaking. Unless you express yourself, you will not be seen as a person who has knowledge. You may be knowledgeable, but you are not able to speak. Definitely, you are not going to get a good score. Sajal Bharadwaj is asking ki NSIT is better or DTU, which is better? So, in my opinion, DTU is the better than the NSIT. Comparable. Or DTU is the old college, has the better academics and the better infrastructure, and the placements are also relatively better. NSIT is good for the BTech, but as far as MTech is concerned, DTU is better. DTU is preferred, yes. Right. Aroraji, you were talking about the NITI. NITI, correct. Now, why should we look for a course from NITI? The main reason why you should look for a course from NITI is because of the placements. These are the courses which are multidisciplinary. That means you will find graduates from practically every branch forming a part of your peer group. Placements are good, in fact excellent, and invariably the students go with more than one placement. The fee for this particular course is relatively higher. A two-year program at NITI may cost you in the vicinity of 8 lakhs. But then if you look at your GATE scholarship, if you look at the internship allowance that you get, the 1.5 months internship which you do at the end of first year, the two things put together can almost cover 45% to 50% of the total cost of the program. And the placements being good, you can easily cover the entire cost within the first year of your working career itself. And if you are applying in NITI, then you need to be prepared for the GD and the current topics as suggested by the topics. The topics have to be the current topics. Read the newspaper regularly. Right. You don't have to read the entire newspaper, but at least read the front page and the contents of that news. Right. It will really help you in developing content for the topics which you may be given. Sajal Bharadwaj, you have asked whether there is no placement from MS at all. Then I will suggest that there are placements, but as compared to MTech, placements in MS are less. Yes. But yes, from MS also there are placements, but you should not compare because MTech placements are much better. Right. So this was the NITI, and now we will talk about the NIT cutoffs. And NIT cutoffs, because NIT, there are 26 NITs, and apart from NIT, some centrally funded government colleges and some other universities, they combinedly come for the counseling, which is called CCMP. And the CCMP counseling will be released, the notification will be released in the month of April. There will be various rounds of the counseling. So this is for the all together, 26 NITs, centrally funded engineering colleges, and triple ITM Gwalior, Jabalpur, Kanchipuram, and IIEST Sevpur Howrah, Punjab Engineering College, University Chandigarh.
then SLIT, then Punjab, and NIFFT Ranchi. All these colleges put together conduct centralized counseling, which we call CCMT. There is criteria of the admission. General and OBC should have BTEC percentage 60 or 6.5 CGPA. SCST criteria is 55%. EWS is also in the category of general. So EWS has the same qualification criteria in terms of age and degree percentage like the general. Right. When we see the admission process, there is only GATE score which is important. There is no interview. Directly on the basis of counseling, and that too is the computer counseling, that is online counseling. So online registration you have to do. After the registration, you will be required to fill the choices, and there you will be required to lock the institute and the specialization. After the choices are filled and you have locked your choices, there will be first round of allotment. After the first round of the seat allotment, 2 weeks time will be given to take the admission. If you don't take the admission, the seats will be rotated for the second round. So second round allotment will happen, and again 2 weeks time will be available, and third round allotment will happen. After the third round, if still the seats are vacant and some students have not taken admissions or withdrawn the admissions, then those will be filled by the spot round. Right. So this is the process of the admission in the NITs. And number of choices you can fill to, or you can mark according to your preference, and there is no limit. You can keep on marking and you can fill all the courses and all the colleges as well. Round 1, 2 and 3, change of choice is not allowed, but sometime there may be fourth round where they may permit the change. And when we feed the last year counseling process, then last year application form was available from 8th of April, and for around it was 20 days. And this year also we can expect in the similar range. However, you need to visit the website of the NITs. Round 1 allotment last year started on 3rd of May, and then for 2 weeks time, 3rd May through 17th May, then 17th May to 31st May, again 2 weeks time. And the spot round conducted in the July. Right. Spot round ka matlab ye hota hai ki jab online counseling has happened, kuch logo ne ho sakta hai admission na liya ho, ya kuch logo ne ho sakta hai admission lekar ke withdraw kar liya ho. Kisi ka PSU mein ho jata hai, kisi ka IIT se call aa jata hai, kuch log apna mindset change kar lete hain. तो वो अपने एडमिशन्स को विड्रॉ कर लेते हैं या फिर नहीं लेते हैं. तो जो सीटें बच जाती हैं, आप ऑन दी स्पॉट जाएंगे, जिस दिन स्पॉट राउंड की डेट होगी आप उस दिन जाएंगे, और उस दिन जो भी कैंडिडेट्स आए हुए हैं उनमें से जो हाईएस्ट स्कोर वाले हैं पहले उनको बुलाते हैं. इसी तरह से सीक्वेंस में बुलाते जाते हैं और वो सीट्स फिल करते जाते हैं. कई बार रोज ही ऐसा होता है कि स्पॉट राउंड में भी कोई अच्छा डिपार्टमेंट मिल जाता है जो कि वैसे नहीं मिलता. विद अ वेरी लो स्कोर यू कैन गेट द बेस्ट ऑफ द डिपार्टमेंट. हाँ, तो ये लक की बात, लाइक अ जैकपॉट. हाँ, तो ये लक की बात होती है. तो अगर हम कट ऑफ नजर डालें, या यू वांटेड टू से समथिंग सर, स्पॉट राउंड में स्पेसिफिकली बच्चों को जाना चाहिए. अगर उनको एक बार लगता है कि बेटर ट्राई करना चाहिए कुछ, तो स्पॉट राउंड जरूर अटेंड करना चाहिए बच्चों को. राइट. अब हम बात करते हैं कट ऑफ्स की. तो जो NITs के जो अच्छे कॉलेजेस हैं, जैसे त्रिची है, वारंगल है, सूरतकल है, कालीकट है, इलाहाबाद है, दीज आर दी गुड NITs विच ऑफर दी गुड प्लेसमेंट्स ऑल्सो. एंड दैट इज वाई यू कैन सी दी कट ऑफ्स आर गोइंग इन द रेंज ऑफ 700 टू 800. मैक्सिमम का मतलब है फर्स्ट राउंड का कट ऑफ, मिनिमम का मतलब है कि लास्ट राउंड का कट ऑफ. इसमें स्पॉट राउंड कट ऑफ का मेंशन नहीं है, बिकॉज दिस इज ऑल दी कट ऑफ गिवन ऑन द बेसिस ऑफ द CCMT. क्योंकि स्पॉट राउंड हर कॉलेज का अलग अलग होता है. स्पॉट राउंड इज वेरी अनप्रेडिक्टेबल. अनप्रेडिक्टेबल. तो इसमें स्पॉट राउंड का कट ऑफ नहीं है, फर्स्ट राउंड और लास्ट राउंड की कट ऑफ है. मिनिमम इज द लास्ट राउंड कट ऑफ एंड मैक्सिमम इज द फर्स्ट राउंड कट ऑफ. आप देख सकते हैं जैसे VLSI का जो कट ऑफ है, दैट इज मच मोर देन द कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग कट ऑफ. और जहां पर डेस दिखाई दे रहा है, इसका मतलब कि दैट कॉलेज डज नॉट ऑफर दिस कोर्स. लाइक NIT त्रिची डज नॉट ऑफर सिग्नल प्रोसेसिंग, डज नॉट ऑफर द इलेक्ट्रॉनिक डिजाइन एंड इलेक्ट्रॉनिक्स डिजाइन एंड टेक्नोलॉजी. राइट. इट इज अवेलेबल इन कालीकट बट आर नॉट अवेलेबल इन दी NIT त्रिची एंड वारंगल. तो त्रिची और वारंगल दोनों अच्छे कॉलेजेस हैं, लेकिन त्रिची क्योंकि थोड़ा और साउथ में हो जाता है, वारंगल तेलंगाना में है, तो लोग ऐसा बताते हैं कि वारंगल इज इक्वली गुड टू त्रिची. आप अगर देखोगे तो कट ऑफ में भी बहुत ज़्यादा अंतर नहीं है. तो वारंगल में थोड़ा रिलेटिवली एक हिंदी टेस्ट ज़्यादा है, त्रिची में रिलेटिवली लिटिल मोर डिफिकल्ट फॉर द हिंदी स्पीकिंग पर्संस.
Right, fooding habits and the language, that is, however, that is a small and minor thing. So you can see the cutoffs here shown in the screen. And NITs, these five NITs offer the good placement, are almost parallel to the IITs. In fact, new some IITs better are than better some here. Of the new IITs in terms of even cutoff, they are higher. Right. ये general का है, OBC, SC, ST का cutoff भी आप अभी देखेंगे. NIT में general category का जो Rourkela, Jaipur, Bhopal, Surat और Jalandhar का cutoff है, ये cutoff भी आप देख सकते हैं कि that is in the range of 650 to 750. मतलब फर्स्ट राउंड 750 तक, फर्स्ट 745 तक गया है राउरकेला में. ग्रेजुअली जैसे जैसे आप सूरत जाते हैं, जालंधर जाते हैं, कट ऑफ्स आर लोअरिंग डाउन. राइट, देन वी हैव दी अदर कॉलेजेस लाइक एनआईटी दिल्ली, नागपुर, एनआईटी कुरुक्षेत्र, दुर्गापुर, हमीरपुर. सो द कट ऑफ्स आर फर्दर कमिंग डाउन एंड हैव रीच अप टू द रेंज ऑफ 520-525. राइट, थर्ड राउंड कट ऑफ एवीएलएसआई में. इसी तरह से हम और अगर जिनसे जाते हैं, जमशेदपुर, एनआईटी पटना, एनआईटी सिलचर, फ्रीनगर, अगरतला, इट हैज रीज अप टू दी 500 एंड बिलो. जैसे एनआईटी श्रीनगर में तो 476 में वीएलएसआई मिल रहा है. राइट, ओबीसी कैटेगरी का अगर आप देखोगे तो देखो, आप देखिए वहां 800 था, यहां 753 है, तो लगभग 40-50 का अंतर आ रहा है. और ईडब्ल्यूएस का कट ऑफ आप जनरल से 15-20 का मान लीजिए, और एस ओबीसी कट ऑफ जनरल से अराउंड 50 कम मान लीजिए. दैट इज द डिफरेंस इन द स्कोर. राइट, देन वी कैन ऑल्सो सी सिमिलरली द कट ऑफ ऑफ द ओबीसी इन एनआईटी राउरकेला, जयपुर इज इन द रेंज ऑफ 500 to 600. जालंधर वी हैव वीएलएसआई अवेलेबल इवन एट 511. राइट, वो दैट इज व्हाट 500 to 600. एंड सिमिलरली वी कैन पास ऑन फॉर द एससी कैटेगरी. देन एससी कैटेगरी इन एनआईटी त्रिची 745 गया है, फॉर बट एनआईटी वारंगल 470 में हो गया, 442. वो तो वो खाली त्रिची एक्सेप्शनली हाई चला गया, बट रिमेनिंग अगर आप देखोगे वारंगल है, सूरतकल है, कालीकट है, तो 400 to 500 में हो रहा है, ऑलमोस्ट बिलो 500 एडमिशन मिल रहा है. तो अगर 500 के भी कम है तो इनमें आपको वीएलएसआई मिल सकता है, दैट इज द रेंज. और अगर आप सिग्नल प्रोसेसिंग टाइप चाहते हैं तो 300 to 400 में भी मिल रहा है. राइट, एंड इलेक्ट्रॉनिक्स इंस्ट्रूमेंटेशन आप देखें तो 400 to 500 में मिल रहा है. सो दिस इज एससी. So SC and ST is almost parallel. If you can see the ST also is slightly lower. हाँ, तो almost 50 का अंतर और आ गया. So 50 और down हो गया ST का. So जैसे 374 है वारंगल का minimum and 575 है maximum. त्रिची में मुझे ताज्जुब लग रहा है IIT के parallel cut off जा रहा है. बहुत बहुत high जाता है. Placements यहाँ के बहुत अच्छे हैं. Placements are good. In fact the job VLSI त्रिची placements are very good. M-Tech का तो मतलब ही प्लेसमेंट है. अगर प्लेसमेंट है तभी M-Tech का मीनिंग है. इनफैक्ट ऑल द 5-6 टॉप नॉच डिजाइन कंपनीज, दैट इज इंटेल, TI, ST, देन इवन द EDI टूल्स कंपनीज, दे ऑल विजिट NIT Trichy फॉर द प्लेसमेंट्स. सर ऑल्सो आई वुड लाइक टू ऐड वन थिंग, कि अगर किसी बच्चे की रैंक 3,000 से 5,000 तक है और उसे लगता है कि उसे एमटेक नहीं करना चाहिए बट वो जॉब सर्च कर रहा है, तो एक बार वो वीएलएसआई हर एनआईटी में भर सकता है, क्योंकि हो सकता है आपका कैंपस प्लेसमेंट ना हो लेकिन जॉब अपॉर्चुनिटीज बहुत ज्यादा है. अच्छी. तो आप इंटर्नशिप के लिए किसी अच्छे इंस्टीट्यूट में जा सकते हैं, किसी अच्छे ऑर्गेनाइजेशन में, और उसके बाद आपका 100% श्योर है कि कहीं अच्छे ऑर्गेनाइजेशन में प्लेसमेंट हो जाएगा. हो सकता है, दैट इज इम्पोर्टेंट. सो दिस वॉज दी डिस्कशन ऑन दी NITs. अब हम लोग आते हैं NITs के बाद, अब आते हैं PSUs पर. तो इस साल अरोरा जी पब्लिक सेक्टर में थोड़ा बच्चों को डिसअपॉइंटमेंट जरूर है, क्योंकि अभी तक देर आर लेस अपॉर्चुनिटीज फॉर PSUs कमिंग. खासतौर पर इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए तो हर साल नंबर कम ही होता जा रहा है. राइट, हाउएवर दो PSUs जिन्होंने ऑलरेडी अपना इंटेंट एक्सप्रेस कर दिया है दैट दे आर रिक्रूटिंग इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियर्स आल्सो, वन ऑफ देम इज ONGC एंड द सेकंड इज IOCL. बोथ देम हैव अनाउंस देयर इंटेंट टू रिक्रूट थ्रू गेट 2020. देर आर सम कंपनीज हु आर नॉट रिक्रूटिंग थ्रू गेट 2020 बट दे आर गोइंग थ्रू देयर डायरेक्ट एग्जाम. वन ऑफ देम इज NLC. दे आर गोइंग देयर ओन वे. सेल हैज बीन रिक्रूटिंग बेस्ड ऑन गेट स्कोर. इनफैक्ट गेट 19 का सिलेक्शन प्रोसेस इज करंटली ऑन द वे. 16th ऑनवर्ड्स दे आर स्टार्टिंग द इंटरव्यूज. NTPC हैज पुट द रिक्रूटमेंट बेस्ड ऑन गेट 2020 ऑन होल्ड. इट्स लाइकली दैट दे मे ऑफर, दे मे ओपन द, दे मे अनाउंस द रिक्रूटमेंट प्रोसेस लेटर.
oil marketing companies, BPCL and HPCL, they are not recruiting electronics engineers. But then Coal India Limited is recruiting electronics, but they have conducted their own exam. There is a change that has been taking place. Instead of own exam, instead of GATE, some companies have switched over to the own exam. BIS had recently announced openings for electronics engineers also based on GATE 19 and 20. ISRO has given advertisement yesterday, but ISRO always conducts its own exams. Now, one of the very important employers, I would say, for electronics engineers is BARC, Bhabha Atomic Research Center. And then there is a production arm of BARC, which I normally use the term, that is NPCIL. Both of them make offers based on the GATE score, but BARC as a selection process is relatively a very tough process. You'll get an idea. First of all, the cutoffs. For electronics, the last 2 years cutoff has been, 17 and 18 cutoff has been in excess of 800. 19, we don't have the precise number, but it's not likely to be very low. Maybe it was 825 or something. Now, this is only an invitation to participate in the interview process. A BARC ka jo interview hai, interview is a fairly grilling affair. It's not a very small interview. You can say that the duration of the interview can be anywhere from 30 minutes going up to 90 minutes. Out and out technical interview. And they expect you to have good in-depth knowledge of the subjects which you state that you have prepared. Just take a look at the selections. In 2017, they called 332 candidates for interview, out of which they selected only 11, which means 1 out of 30. But this number improved significantly in 2019. 252 candidates called and 21 got selected, almost 1 in every 12. Better than 1 in 30. Best ratio, 1 this is the best ratio so far. IN में को छोड़ दें अगर. IN में तो 1 is to 8 है. 1 IN it was disaster in 2017. 1 out of 36 candidates only. But 2019 it is very encouraging. Like 1 out of every 8 almost they got selected. You are research oriented. You have a bent of mind to go for research work. BARC is a place which you must pitch for. And whenever you go for the BARC interview, keep in mind few things. One is that you need to show your interest in the research. Never talk about any UPSC exams or any other public sector exam. Secondly, be more mathematical and be prepared in the mathematics. And when you are facing this interview, you may get some questions of the mathematics and the aptitude related also, and you may be required to give the derivations and proof on also. The spot on pencil and paper. Right, very well. You need to answer why there is a gap after BTech, and you need to prepare your degree project also thoroughly. There may be a possibility that they'll go for your discussion on degree project. Sir, bar BARC ke interview mein kuch bacche give up kar dete hain, unki agar call aa rahi hai to bhi sochte hain BARC ka interview to mera niklega hi nahi. To aisa sochne ki zarurat nahi hai, bas aapko ek ya do subject bahut acche se taiyar karne hain jo aapko time milta hai ek mahine ya do mahine ka, aur ye aap aisa nahi hai ki kisi ka nikalta hi nahi. Agar ye 101 mein 12 bhi select ho raha hai to unke wo subject pe command bahut acchi hoti hai. Absolutely. To give up karne ki zarurat nahi hai. Don't give up, and BARC interview experience is worth going in for. Right. Some students have asked me the question related to the isi mein pooch liya ki IRMS ka kya hoga. I would like to tell you, all of you, that jab maine pehle bhi bataya hai ki railway vacancies in the name of IRMS are expected in this year itself, and I hope that these vacancies may come out once this issue of corona is subsided. We expect ki after May, June, there may be any time notification for the IRMS. And IRMS examination will be conducted separately, neither from the engineering services nor from the civil services. There will be 5 category of the IRMS post. One is electronics and telecommunications, second is mechanical, third is electrical, and fourth is civil engineering, and fifth will be non-tech department. And there will be prelims, mains, and interview, but it will be a separate entrance exam. It will be conducted by UPSC, and Railway Board will be the coordination board. And what next is here? Syllabus. Syllabus technical will remain same, and in non-tech few subjects may change. We need to wait for
for the notification. So this is the only thing as of now I will share, and then let us come to the CSIR. GATE score can be used in taking admission in CSIR. What is CSIR? It is a Council for Scientific and Industrial Research which has 37 laboratories in India and more than 39 extension centers across the country. There is 5-year integrated program of M.Tech plus PhD, but here there is one flexibility. In IIT, you cannot leave M.Tech in bit. Even after completing M.Tech, you will not get the degree unless you go for the PhD completion. 5-year was mandatory. But in CSIR, there is flexibility. Once you complete your M.Tech program, you can take the master's degree, you can exit. But remember, once you exit, you will not be entitled for any campus placement. Secondly, once you complete your master's and PhD both from CSIR, then you will be eligible for the placements in the national laboratories as mentioned in the screen: New Delhi, Bangalore, Chennai, Pilani, Bhubaneswar, Chandigarh, Jorhat, Durgapur, and others. So this junior research fellowship program in IITs is offered through the GATE score, M.Tech plus PhD combined, and there is a provision of 16,000 per month scholarship plus either the accommodation, hostel mil jayega, otherwise HRA mil jayega, which is little more than the M.Tech program of M.Tech scholarship of 12,400. Right, Arora ji, over to you. See, when we talk about PSUs, yes, there are 10 Maharatna PSUs. इसमें लेकिन मैं एक चीज और ऐड कर दूं कि जो CSIR courses हैं लोग उतना prefer नहीं करते क्योंकि placement की problem. Less prefer because placement is uncertain. हाँ, बिल्कुल. Right. Placement is uncertain. Yeah, yes. So PSUs के बारे में बात कर रहे थे, तो there are 10 Maharatna PSUs, then there are 14 Navratna PSUs, and then there are 73 Mini Ratna category 1 and category 2 put together. Primarily, the categorization means different pay scales. In fact, a very important PSU which recruits based on GATE score nowadays, particularly for electronics candidates, is ECIL. That is not a Maharatna or a Navratna company, but it's a Mini Ratna company doing well, profitable, and giving you opportunities of working in your core discipline. The interview of ECIL again is a very hardcore technical interview, so be prepared in case you are pitching for this kind of an opportunity. As I mentioned earlier, so far we have seen the ads released by ONGC and IOCL based on the GATE score. GAIL again has expressed intent, but then opportunities for EC engineers are not there as of this, but in this particular edition. Power Grid sometimes recruits electronics engineers, but this year again they seem to be missing. SAIL has not announced the advertisement for selections based on GATE 2020. They normally defer the process. Swapnil Patil has asked me whether the GATE score is more important or the rank is more important. I would like to mention here, M.Tech admissions are open by using the 3 different years score card. Last year ke score card se bhi aap le sakte hain, saal ke bhi le sakte hain. Aur score board, matlab score is important, not the rank. Not the rank. M.Tech mein admission lene ke liye score is important. Kyunki score is saal aur last year ke score ko hi compare kiya jata hai. So score is important. Yes, please. See, the opportunities are less. That is something which we have to keep in mind. But there are more opportunities coming by way of a direct exam which is conducted by different organizations. So that is something which, again, the opportunities which have reduced based on GATE, they are kind of got compensated by the exam which is being conducted directly by the organization. NLC has recently announced, ISRO has released an ad yesterday, they are recruiting the electronics engineers. DRDO selection process is already on. DRDO is a 2-stage process that you already perhaps be knowing. They are doing the shortlisting based on your GATE score, and then they are conducting a conventional exam. And once the result of the conventional exam is announced, then they are normally calling the candidates in the ratio of 1:6 for a final interview, which is a fairly detailed technical interview. देखिए कई students लगातार पूछ रहे हैं कि मेरा ये GATE score है, मुझे कहाँ apply करना चाहिए? मैं आप सभी लोगों को suggest करूँगा कि आपको थोड़ा homework करना पड़ेगा. आप मेडी जी से अपना रिक्वेस्ट फॉर्म सबमिट करके वेबसाइट पे आप सारे कट ऑफ मंगा लीजिए और सारे कट ऑफ्स को रीड करके एनालाइज करिए. एनालिसिस करने के बाद आप एक कंक्लूजन पे पहुंचेंगे कि मुझे किन किन कॉलेजेस में एडमिशन मिलने के चांसेस हैं,
आप वो कॉलेज पहले आप शॉर्टलिस्ट कर लीजिए और वो कोर्सेज शॉर्टलिस्ट कर लीजिए. थोड़ा सा होमवर्क करना पड़ेगा लेकिन आप बहुत सही कंक्लूजन पर पहुंच जाएंगे. वंस यू डिसाइड कि दीज आर माई प्रोबेबल कोर्सेज, शॉर्टलिस्टेड कोर्सेज एंड शॉर्टलिस्टेड कॉलेजेस, फिर आप उनके फॉर्म भरिए. बिकॉज वाट विल हैपन लेटर, सम ऑफ दी कॉलेजेस विल कॉल यू इन द सेम टाइम. हो सकता है आई आई टी दिल्ली का कॉल एंड आई आई टी खड़गपुर का एक साथ आ जाए. सो यू मे बी रिक्वायर्ड टू ड्रॉप वन, यू मे बी रिक्वायर्ड टू चूज द अदर. डेट चेंज ऑफ डेट ऑफ इंटरव्यू इज नॉट परमिटेड. नॉट परमिटेड, तो ये भी ध्यान में रखना है. सेकेंडली, यू नीड टू बी ऑन सेफर साइड. डोंट थिंक कि मुझे कॉल आ गया तो एडमिशन हो जाएगा. बिकॉज यू विल बी गोइंग फॉर इंटरव्यू, यू मे और यू मे नॉट बी फाइनली शॉर्टलिस्टेड. सो यू नीड टू कीप योर एडमिशन ओपन, ऑप्शंस ओपन इन दी अदर. तो मल्टीपल फॉर्म भरने पड़ेंगे आपको. NITs में जरूर फॉर्म भरना इन केस यू आर नॉट गेटिंग दी टॉप IITs. अगर आपकी स्कोर 800 से कम है तो IIT, अच्छे IIT के चांसेस कम हो जाते हैं. तो आपको NITs में जरूर भरना चाहिए अगर 800 से कम. CCMT प्रोसेस के लिए तो जरूर एनरोल करिएगा. एंड गिव एज मेनी चॉइसेस एज यू वांट. यू नीड नॉट लॉक द चॉइसेस इन द फर्स्ट एंड सेकंड राउंड. एक और मेरा सजेशन है कि वाइजली टेक द डिसीजन वेदर यू शुड रियली टेक द एडमिशन इन M.Tech और ड्रॉप दिस आइडिया ऑफ M.Tech. बिकॉज देर आर मेनी स्टूडेंट्स हु विल ज्वाइन द M.Tech एंड दे विल ड्रॉप आफ्टर फ्यू मंथ्स बिकॉज दे विल कम टू नो दिस कॉलेज डज नॉट प्रोवाइड द एनी कैंपस प्लेसमेंट एंड आई एम नॉट गोइंग टू गेट ए जॉब आफ्टर M.Tech एंड यू विल ड्रॉप. सो बिफोर हैंड इफ यू मेक दिस एनालिसिस एंड स्टडी ऑफ ऑल द कॉलेजेस, गो इन द वेबसाइट, सर्च द सम स्टूडेंट्स एंड देयर alumni and contact them whether there will be a placement and what kind of placement and what kind of the packages are available. And on that basis take a call, yes this will be the best for me. Time to time we will help you, but definitely every one of you have the very different kind of the mindset and different background and different aim of future. So you want to choose course according to your profile. तो उसके लिए हर पर्सन का अलग अलग एम होगा, अलग अलग उसके लिए डिसीजन होगा. सो आई सजेस्ट यू टू मेक सर्टेन होमवर्क. और अभी आपके पास समय है, यू कैन लॉग ऑन टू द वेरियस वेबसाइट, कलेक्ट दिस डेटा. बहुत सारे सोशल मीडिया में जो सेलेक्टेड स्टूडेंट्स हैं लास्ट ईयर के, बिफोर लास्ट ईयर, दे आर डूइंग देयर M.Tech, दे आर ऑल्सो अवेलेबल. इफ यू कॉन्टेक्ट एंड टॉक टू देम, दे कैन ऑल्सो सजेस्ट की सपोज सम स्टूडेंट इज डूइंग M.Tech फ्रॉम दी let us say NIT Trichy and you get a profile, he is in NIT Trichy, you just talk to him ki what kind of placements are there, what are the courses there, and that you can get the latest information. Because in this short time it is not possible that I can share the information of the hundreds of colleges and all the courses simultaneously. Plus and not only share. Time but I may don't not be that share. Much equipped. I may not have that much complete information. You may get the better information from a candidate who is already doing M.Tech in that place. राइट, तो ये आपको ध्यान में रखना है. थोड़ा आपको एफर्ट करना पड़ेगा, बट दिस इज ए मैंडेटरी वर्क विच यू हैव टू डू. राइट, अरोरा जी प्लीज कैरी ऑन. यस, एज आई ऑलरेडी सेड, व्हेन वी टॉक अबाउट द सिलेक्शन प्रोसेस इन PSUs, इनवेरिएबली दे आर हैविंग आइदर अ GD प्लस PI और ओनली PI. ONGC फॉर एग्जाम्पल, द ऑर्गेनाइजेशन विच आई वॉज मैंशनिंग, ONGC हैज बीन having a gate weightage of only 60%. There is 25% weightage on the score of your B.Tech, out of which 20 are mandatorily awarded to you for completing the B.Tech and 5 marks extra only if you have completed your PhD, which is not going to be the case in your cases. 15 marks is the weightage of interview, and they are pretty particular about the fact that you must score at least 60% in the interview for even being considered as a waitlisted candidate. They keep clearing the waitlist and they keep making offers even till as late as the month of April. Options are open, don't give up. And for electronics student, besides the openings for AEE Electronics, you are also eligible for applying for the material management officer's post. If you have a high gate score, yes, please do apply. Don't think it's a desk job, don't think it's a non-technical job. It is a fully technical job. Requires you to make use of your knowledge. The advantage of MMO is particular for candidates who have a color vision problem. MMO, there is no restriction for candidates who are suffering from color blindness. So that is something which you must keep in mind. And another organization where the candidates having color blindness issue is there is BARC. Once again, they also are not critically looking at candidates having color vision clarity. Right. Yeah. Akash is asking whether any private companies are also considering the gate score. Then I will say
As of now, not, but yes, as per the government instructions, MNCs are advised. They can shortlist the candidates on the basis of the GATE score, but yes, it is awaited. L&T and Hero Group, they have been shortlisting for call for interview, not for all disciplines, but selectively. Right. So, we have discussed about the public sectors, we have discussed about the other things. PSU's interviews are very important and you need to be prepared fully for the interview. What extra preparation is required, few things you can consider. PSU interview ke liye, ek to ye ki your presentation should be in the line of requirement of that public sector. So, read that PSU and that from the website thoroughly. Understand in which field you are expected to work. Prepare your interest area in that field and submit yourself in such a way that yes, you are a suitable candidate and you are most interested in this field to work. Secondly, there will be certain personal profile which you have to prepare. Prepare right from your hobbies, interest, academic curricular, and if there is gap after BTEC, explanation for it, why degree percentage is less or more, those things also you have to prepare. And not only this, the degree project sometime they will ask, and keep revising your technical subjects right from definitions to the applications, this. And then the latest things which are going on, whether it is CA, Article 370 or Corona or maybe economic recession, the global problems, all these things that you have to consider, yes, in the discussion. Because some PSUs, jaise aap oil sector ki baat karoge, oil sector to oil related issues. Oil related issues bhi le sakte hain. So all these areas you have to prepare. You can have certain self rehearsal practice kar lijiye ya phir kuch mock interview de lijiye. If there is a problem of Corona, you cannot come for the mock, then among your friend circle, 2-3 friends together, yes, and we will come out with the online support for the interview program in case this Corona is problem does not subside. So online support hum log de denge aapko. And yeah, Vipul, you want to share something? Yes, sir, especially for M.Tech admissions, I would like to share कि कुछ स्टूडेंट्स पूछ रहे थे कि एक स्टूडेंट का क्वेश्चन था रौनक दास की माइक्रोप्रोसेसर के लिए कौन सी ब्रांच सुटेबल होगी, तो VLSI ब्रांच है. और कुछ स्टूडेंट्स पूछ रहे थे कि कितनी रैंक तक मुझे ओल्ड IITs मिल सकती हैं, तो इसका कोई एग्जैक्ट आइडिया तो नहीं होता, पर रफ आइडिया है कि अगर आपकी 500 to 600 तक रैंक है तो आपको ओल्ड IITs मिल सकती हैं. और एक क्वेश्चन और था कि वायरलेस और कम्युनिकेशन के प्लेसमेंट्स कैसे हैं, तो वायरलेस और कम्युनिकेशन के प्लेसमेंट भी एज गुड एज VLSI हैं, हो सकता है थोड़ा सा कम हो लेकिन उतना ही प्रेफर कर सकते हैं आप जितना कि VLSI अगर आपको अच्छी IIT में मिल रहा है तो. और अगर आपको कॉलेज का इशू नहीं है तो फिर आप, हो सकता है कि किसी खराब IIT या फिर IIT रोपर, IIT पटना, इन सब में VLSI ले लें, या फिर अगर VLSI ब्रांच नहीं मिल रही है तो आप NITs में चले जाएँ, इनकी और ब्रांचेस प्रेफर ना करें. अपने इंटरेस्ट को पहचानना जरूरी है आपको. इन केस योर इंटरेस्ट इज इन रिसर्च, कुछ स्टूडेंट्स लगातार लिख रहे हैं PhD रिसर्च, तो आपका अगर जैसे इसमें एक अनूप मिश्रा लिख रहे हैं और इस तरह से बहुत सारे स्टूडेंट्स लिख रहे हैं कि रिसर्च के लिए, तो रिसर्च के लिए आपका हमेशा रिसर्च कट ऑफ और दी M.Tech प्लस PhD जो इंटीग्रेटेड कोर्सेज हैं, दैट कट ऑफ इज मच लोअर देन दी M.Tech कट ऑफ. तो आपको कम रैंक पर भी अच्छा कॉलेज मिल सकता है. ऐसा नहीं है कि इफ़ योर स्कोर इज 700 और 600 यू विल नॉट गेट द टॉप IIT. रिसर्च के लिए स्पेशली मिल जाएगा, PhD के लिए मिल सकता है, बट व्हेन यू गो फॉर द PhD इंटरव्यू M.Tech प्लस PhD, दैट इंटरव्यू विल बी इम्पॉर्टेंट, क्योंकि वहाँ पर इन डेप्थ पूछा जाता है और आपसे रीजन जानने की कोशिश करेंगे वो कि वाई यू वॉन्ट टू कम इन द PhD, एंड इफ यू आर एबल टू एक्सप्लेन दिस प्रॉपरली कि यस यू हैव द रियल इंटरेस्ट एंड दिस इज योर एरिया ऑफ इंटरेस्ट एंड यू वॉन्ट टू वर्क ऑन इट एंड यू नो समथिंग अबाउट इट एंड यू हैव द बेसिक नॉलेज ऑन इट, यू मे बी कंसिडर्ड इवन योर गेट स्कोर इज लेस. तो रिसर्च जहाँ भी होगा, PhD का मतलब रिसर्च हो गया, M.Tech प्लस PhD जहाँ भी इंटीग्रेटेड कोर्सेज होंगे वहाँ पर आपका इंटरव्यू मायने रखता है, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट. एंड प्योर टेक्निकल इंटरव्यू होगा एंड यू शुड बी फोकस्ड टू स्टडी ऑन दोज एरियाज. प्लस साथ में एक और ध्यान रखिए कि इस बात का डिसीजन भी लेना इंपॉर्टेंट है कि क्या मुझे रिसर्च या M.Tech करना है, मतलब M.Tech करना है इंडस्ट्री के लिए या रिसर्च PhD के लिए. तो ये एक डिमार्केशन करना जरूरी है. यू शुड अंडरस्टैंड योर फ्यूचर आफ्टर 15 ईयर और आफ्टर 10 ईयर वेयर यू वॉन्ट टू बी. इफ यू हैव दिस क्लैरिटी इन योर माइंड तो अकॉर्डिंगली आप कॉल ले पाएंगे, राइट. अगर आपको इंडस्ट्री में जाना है, जल्दी जॉब चाहिए, कॉरपोरेट में वर्क करना है, तो आप M.Tech प्रेफर करिए, राइट. अगर आपका जॉब सिक्योरिटी कंसर्न है, सोशल स्टेटस कंसर्न है, तो PSUs की तरफ प्रेफर करिए. एंड इफ यू आर
रिसर्च ओरिएंटेड थोड़ा सा इनोवेटिव काम या फिर मूविंग अब्रॉड एक टारगेट है तो आप पीएचडी की तरफ रिसर्च की तरफ या फिर आपको टीचिंग करना है एकेडमिक्स में जाना है देन दैट. सो दिस इज व्हाट द डिस्कशन. आई होप कि इस डिस्कशन से आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा. इन लेस टाइम वी कुड डू दिस एंड अगेन आई एम टेलिंग यू कि इफ यू वॉन्ट ऑल दीज कट ऑफ्स यू नीड टू सबमिट योर डिटेल्स इन द मेडिजी वेबसाइट. वी विल मेल दीज विद इन 3 days एंड यू विल गेट ऑल द कट ऑफ्स ऑफ द ऑल colleges and then you can make a homework and then you can select a college to apply. Thank you very much. Thank you Aroraji and thank you people. All the best. Thank you. Right. Jai Hind.